अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रहा है और आपकी खांसी रुकने का नाम नहीं ले रहा है तो आज मैं बता रहा हूँ इस वीडियो में एक ऐसे छोटे से घरेलू नुस्खे के बारे में जिसको करके आप 10 से 15 मिनट में अपनी खांसी से राहत पा सकते हैं। तो आपको करना क्या है, एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा लेना है और मुंह में रखना है और उसको धीरे धीरे चबाना है और उसके रस को धीरे धीरे निगलना है और ऐसा आपको 10 से 15 मिनट तक करना है और देखेंगे कि 10 से 15 मिनट के बाद आपको खांसी से 50% राहत मिल जाएगा। और ऐसा करके आप ज़रूर देखें और ऐसा करने से आपको अगर राहत मिलता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो आप लोग को पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही जानकारी पाने के लिए हेल्थ 3C चैनल को सब्सक्राइब करें।